ये आप देखिए, ये फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी से फौरी आराम। फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले की खराश, बुखार, नाक की बंदिश के लिए सदियों से आज़मुदा नुस्खा है। और मैं आपको कहूँगी, ये मैंने ट्राई किया है, ये बहुत अच्छा है ज़ुकाम के लिए, खांसी के लिए और बुखार के लिए। ये आप ट्राई करेंगे, एक ही दिन में आपको बहुत आराम मिलेगा। और इसका बनाने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। आप एक कप गरम पानी या चाय में मिलाकर आप इसे पीजिए, आपको बहुत ही राहत मिलेगी। और ये दो है मेरे पास, ये मैंने दोनों ट्राई किया है। ये शहद के साथ है और ये ऐसे ही है। ये दोनों बहुत ही अच्छे हैं, आप इसे ट्राई कीजिए और इसके बहुत ही फ़ायदे हैं। ये पीने से ही आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा और इससे कोई भी नुकसान नहीं होगा आपको, इसका कोई भी नुकसान नहीं है। ये मैंने आज़मा के देखा है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत आराम मिलेगा। ज़ुकाम के लिए, चाहे आपको ज़ुकाम हो, चाहे आपको खांसी हो, इससे फौरी आराम मिलता है। और आप